नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके फिनिक्स एकेडमी यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, मैं अंकुश शुक्ला आप लोगों के सामने जो आपके पास सीरीज आ रही है, जो इतिहास की जो सीरीज चल रही है और बायोलॉजी की सीरीज चल रही है, वो मैं आप लोगों के सामने वो सारे टॉपिक आपके साथ डिस्कस करते हैं, ठीक है ना। तो दोस्तों, अगर आपने अभी बायो के नहीं देखे तो बायो के देख लीजिए, और अभी हिस्ट्री के नहीं देखे, जो आधुनिक भारत जो हमारे पास जो अभी सीरीज चल रही है, तो आधुनिक भारत के नहीं देखे तो वो भी लास्ट पे जाकर के आप प्लेलिस्ट पे जाकर के हमारे सभी वीडियोस को क्या कर सकते हो, देख सकते हो जाके, ठीक है ना। तो दोस्तों, अभी तक जो हमने डिस्कस किया है तो उसमें हमने आपको देखा होगा कि हमने आपको आधुनिक इतिहास में हमने उत्तर मुगल काल डिस्कस कर लिया, और उसके बाद हमने आपको स्टार्ट किया है मराठा। तो मराठा में जो हमने पढ़ा है वो शिवाजी को कंप्लीट कर लिया है। मराठा में हमने आपको बताया दो पार्ट है मराठा में, एक है शिवाजी का प्रशासन यानी शिवाजी को पढ़ना है, दूसरा छत्रपति का जो पढ़ना था, और उसके बाद दूसरा जो पढ़ना है हमारा अंग्रेज मराठा संबंध आता है। तो वहां पे हम आगे पेशवा लोग आएंगे उनको पढ़ेंगे, और इसी में हम क्या पढ़ेंगे, अंग्रेज मराठा के बीच में हम कुछ छत्रपति को भी यहां पे क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों, शिवाजी को अगर नहीं देखा है तो शिवाजी को जाकर के हमारे लास्ट वीडियो में सारे हमने कंप्लीट आपको शिवाजी के बारे में डिस्कस कर लिया है। तो हमारे पिछले वीडियो में आप जाकर के आप लोग शिवाजी के बारे में पूरा अध्ययन कर सकते हो, ठीक है ना। अब जो हमारा आज का जो सेशन है, तो आज के सेशन में हम आपको बताएंगे जो शिवाजी का उत्तराधिकार के जो अगले जो छत्रपति आएंगे उनके बारे में पढ़ेंगे कि कैसे क्या अगले छत्रपति का कार्यकाल कैसा रहा, ठीक है ना। तो चला चलते हैं कि देखते हैं कि आगे क्या है। तो देखो कि जो हमने जो मराठा साम्राज्य में अंग्रेज मराठा एवं अंग्रेज संबंध पढ़ेंगे, मराठा एवं अंग्रेज संबंध। अब दोस्तों, यहां पे क्या है कि यहां दो चीजें, एक छत्रपति, दूसरा देखो हमने इस जगह पे आपको बोर्ड पे देखो पेशवा। जो हमारे पास कुछ छत्रपति ऐसे छत्रपति थे जिनके टाइम पीरियड पे पेशवाओं का पद यानी प्रधानता किसको दी जाने लगी थी, पेशवाओं को आपको प्रधानता दी जाने लगी थी। तो वो हमको सारी भी चीजें पढ़ेंगे जब हम इतने जितने आपको बोर्ड पे लिखे हुए हम एक एक करके डिस्कस करेंगे, सबके बारे में हम सारी चीज वीडियो को क्या करना, आने वाले वीडियोस में और इस वीडियो में जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं सभी को क्या करना, ध्यान से आपको देखना है, ठीक है ना। तो अगर वीडियो पे आप लोग नए हो तो वीडियो को क्या करिए, सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, और अपने दोस्तों में क्या करिए, शेयर करते चलिए, ठीक है ना। तो देखते हैं जरा कि अभी जो छत्रपति जो हमने पढ़े थे शिवाजी, छत्रपति जो पढ़े थे शिवाजी, इनके बारे में हमने पूरा जो हमारे रेलवे एसएससी आपके पास जो यूपी ट्रिपल एससी जो आपके पीसीएस एग्जाम में जो भी आपसे क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं रिलेटेड टू एग्जाम, ठीक है ना। तो आपके एग्जाम पर्पस से जो भी एग्जाम बनते हैं तो हमने यहां पे सभी डिस्कस कर लिए हैं, ठीक है ना। आपका जो YouTube चैनल है फिनिक्स एकेडमी का, तो फिनिक्स एकेडमी के YouTube चैनल पे आप लोगों को जो वीडियोस जो आपको दिए जाते हैं, जो कंटेंट आप लोगों को प्रोवाइड कराया जाता है, तो दोस्तों वो रिलेटेड टू आपके एग्जाम दिखाया जाता है, ठीक है ना। तो आपके एग्जाम पर्पस से आपको उसकी तैयारी कराई जाती है, ये नहीं कि सभी चीजों को हम वहां पे जो इरिलेवेंट है उनको भी हम वहां पे डिस्कस करें। दूसरी चीज, आप लोगों के पास एक चीज और, आप लोगों को पढ़ना क्या कि जो हमारे पास वीडियोस जो आते हैं, जैसे तो दोस्तों थोड़ी सी टेक्निकल प्रॉब्लम आ गई थी, तो हम कहां थे तो हमको मालूम नहीं हम कहां पे थे, लेकिन फिर भी आपको बता दें तो जितनी चीजें हमको पढ़ना है जैसे छत्रपति और पेशवा के बारे में, तो यहां पे हमने कहा कि रिलेटेड टू एग्जाम हमको क्या करना है, हमको कंप्लीट करना है सभी चीजें, हमको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ना है, हमको ना कि आपकी मतलब कि जिसकी पर्पस से हम एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, रेलवे एसएससी बैंक, जो बैंक को तो पोर्शन नहीं रहेगा ये, तो जो आपका एसएससी है आपका पीसीएस जो एग्जाम पर्पस से चलते हैं वो सभी चीजें हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे, ठीक है। अब जैसे देखो शिवाजी के बारे में हमने आपको बताया, सारी चीजें पढ़ ली। अब उसके बाद जो नेक्स्ट आएंगे, इनके बेटे थे संभाजी। अब देखो सबके हमने टाइम पीरियड भी रख दिए हैं, कब से कब तक रहा। जो मोस्ट इंपोर्टेंट चीज होती है आपको बता दूं, अगर हिस्ट्री में आपको पढ़ना है, थोड़ी सी मैं ज्यादा बात नहीं करूंगा, थोड़ी सी बात लूंगा आपसे, क्योंकि ये आपसे भी रिलेटेड है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर किसी चीज को पढ़ना है, सपोज जैसे हमने उत्तर मुगल काल पढ़ा है, तो उत्तर मुगल काल के सबके हमने टाइम पीरियड बताए, और आई थिंक अगर वीडियो को टाइम पीरियड नहीं देखा तो टाइम पीरियड आप जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि सबके हमने टाइम पीरियड विद टाइम पीरियड में, क्योंकि टाइम पीरियड अगर आपके दिमाग में स्ट्राइक कर रहे हैं तो आपको कोई भी घटना होगी, कोई भी आपके वार होगा, सपोज कोई युद्ध है, तो आपको यह क्वेश्चन पूछ ले कि पानीपत का तीसरा युद्ध के समय मुगल सम्राट कौन था, पानीपत के तीसरे युद्ध के समय के आपके पास अंग्रेज गवर्नर कौन था, पानीपत के तीसरे युद्ध के समय आपका मराठा पेशवा कौन था। तो इन सभी चीजों से आपसे एग्जाम में क्वेश्चंस बहुत बेहद पूछे जाते हैं आपके टाइम पीरियड को लेकर के। तो टाइम पीरियड में आपके मोस्ट इंपोर्टेंट है आपके पास, चाहे वो आप दिल्ली सल्तनत पढ़ो, चाहे वो आप मौर्य वंश पढ़ो, चाहे वो गुप्त वंश पढ़ो, चाहे वो जैन धर्म पढ़ो, चाहे वो मौर्य बौद्ध धर्म पढ़ो, चाहे वो मुगल काल पढ़ो, चाहे वो आप गुलाम वंश पढ़ो, चाहे सैयद वंश, चाहे खिलजी वंश,
मतलब कि कह सकते हो कि आप चाहे पूरी तैयारी कर रहे हो तो आपको हिस्ट्री अगर टॉपिक कंप्लीट करना है तो हिस्ट्री में कुछ ऐसी चीजें हैं जो, क्योंकि हिस्ट्री रच चुकी है, हिस्ट्री क्या हो चुकी है, बन चुकी है, तो टाइम पीरियड से एग्जाम में क्वेश्चन दोस्तों बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं, ठीक है ना। तो देखो यहाँ पे संभाजी का जो टाइम पीरियड था, 1680 में शिवाजी की मृत्यु के बाद संभाजी उनके बड़े बेटे थे, और बड़े बेटे 1680 से लेकर के 1689 तक के ये गद्दी पर, छत्रपति की गद्दी पर अगले छत्रपति के रूप में इन्होंने पदभार संभाला। क्लियर है ना। उसके बाद तुम्हारे पास आए उनके संभाजी के भाई थे, संभाजी के भाई थे राजाराम। राजाराम जो बने थे, नेक्स्ट बने थे 1689 से लेकर के 1700 की गद्दी पर बैठे थे। राजाराम 1689 से लेकर के 1689 से 17 के बीच में कौन बैठे थे? राजाराम बैठे। देन राजाराम के बेटे आए शिवाजी सेकंड। राजाराम के बेटे का नाम क्या था? शिवाजी सेकंड, शिवाजी द्वितीय जिसको बोलते हो। शिवाजी द्वितीय जो बैठे थे अगले पेशवा, अगले छत्रपति के रूप में ये क्या बैठे थे? छत्रपति की गद्दी पर बैठे थे, ये शिवाजी सेकंड। उसके बाद शिवाजी जो थे ये साहू जी, नेक्स्ट आए थे साहू जी। साहू जी जो थे ये संभाजी के बेटे थे। ये किसके बेटे थे? ये संभाजी के बेटे थे। संभाजी के बाद ये शिवाजी को पराजित करके ये गद्दी पर बैठे, जो कब से कब तक बैठे? 1707 से लेकर के 1748 तक छत्रपति की, यानी कि जो मराठा की गद्दी पर बैठे छत्रपति के रूप में, वो 1707 से लेकर के 1748 तक की गद्दी पे बैठे। दोस्तों इतनी बात क्लियर। आपने अगर बाजीराव मस्तानी देखी होगी, आपने बाजीराव मस्तानी अगर मूवी देखी होगी तो उसमें जो छत्रपति जो बैठे थे, मतलब जो रणवीर सिंह था, और वो जब आपके सामने वो स्टार्टिंग का जो सीन था तीर में, मतलब कि वो मयूर पंख को कट करना, तो उस समय जो छत्रपति के बदले वो साहू जी थे। वो कौन थे? वही साहू जी थे। तो इनका टाइम पीरियड जो था 1707 से लेकर के 1748 तक का, ठीक है ना। इन्हीं के टाइम पे, इन्हीं छत्रपति के टाइम पे दोस्तों, साहू जी के टाइम पे आपके पास पेशवा पद आ चुका था। आपके पास कौन आ चुके थे? पेशवा पद का नियुक्ति हो चुकी थी। साहू, क्वेश्चन आता है कि पेशवाओं का नियुक्ति किस छत्रपति के टाइम से स्टार्ट हुआ था? तो पेशवाओं का जो पद स्टार्ट हुआ था, पेशवाओं को प्रधानता मिली थी साहू के ही समय से। किसके समय पे? साहू के। देख लीजिए ये पेशवा लोग आए थे। पेशवा का अब यहां से पेशवा लोग काम करने चलो। ये तो केवल नाम मात्र के रह गए, ये छत्रपति किसके रह गए? केवल नाम मात्र के। अभी हमने लास्ट वीडियो में शिवाजी के उसमें बताया था कि जो अष्टप्रधान का जो नेता था, अष्टप्रधान के नेता का नाम था छत्रपति, लेकिन अष्टप्रधान का जो प्रमुख नेता था, अष्टप्रधान का जो मेन नेता था, जो अपने नीचे अष्टप्रधान के अधिकारियों पे क्या रखता था? नियंत्रण रखता था, कंट्रोल रखता था, वो कहलाता था पेशवा, जिसको कहते थे प्रधानमंत्री, ठीक है ना। तो प्रधानमंत्री जो अगला जो पेशवा आया था बालाजी विश्वनाथ। कौन आया था? बालाजी विश्वनाथ। बालाजी विश्वनाथ के बाद आए थे बाजीराव प्रथम। कौन आए थे? बाजीराव प्रथम। ये बाजीराव प्रथम, उसी बाजीराव मस्तानी में जो रणवीर सिंह ने जिसका रोल निभाया था वो किसका? क्वेश्चन आपके एग्जाम में बहुत ज्यादा पूछा जाता है, एग्जाम में कई बार पूछ लिया जाता है कि जो भी कोई मतलब कि हिस्टोरिकल मूवी होती है तो उससे संबंधित कैरेक्टर किसका, कौन सा निभाया, किसने निभाया था, तो वो आपसे एग्जाम में बाजीराव फर्स्ट ने किसका, मतलब कि रणवीर सिंह ने किसका कैरेक्टर निभाया था, वो आपके कौन थे? बाजीराव फर्स्ट। देन उसके बाद आए थे बालाजी बाजीराव। फिर कौन है? बालाजी बाजीराव। बालाजी बाजीराव तो बालाजी विश्वनाथ का 1713 से 1720, बाजीराव फर्स्ट आए 1720 से 1740, फिर बालाजी बाजीराव आए। नेक्स्ट बाजीराव प्रथम, फर्स्ट के बाद कौन है? बालाजी बाजीराव। तो दोस्तों ये 1740 से लेकर के 1761 पानीपत के युद्ध तक, पानीपत का तीसरा युद्ध, पानीपत का तीसरा युद्ध कब हुआ था? 1761 में हुआ था। किसके किसके बीच में? पानीपत का तीसरा युद्ध किसके किसके बीच में हुआ था? अहमद शाह अब्दाली एवं मराठों के बीच में। तो दोस्तों ये क्यों हुआ था, क्या कारण था, ये सब चीजें हम यहाँ पे पढ़ेंगे, ये सारी चीजें जानेंगे। लेकिन क्यों हुआ था, क्या कारण था, इन सभी चीजों को देखने के लिए आपको क्या करना, हमारे वीडियो को सब्सक्राइब करना होगा। हमारे वीडियो को क्या करना होगा? सब्सक्राइब करना होगा, लाइक करना होगा, और अपने दोस्तों में क्या फटाफट शेयर करना होगा। शेयर करो, तुरंत तुरंत शेयर करो तुरंत। उसके बाद देखो बालाजी बाजीराव के बाद कौन है? माधवराव। कौन है? माधवराव। माधवराव का 1761 से लेकर 1772, 1761 से लेकर 1772। दोस्तों इनकी घटना आपको बता दूं, इनकी घटना क्या थी? ये शाह आलम सेकंड मुगल सम्राट था, शाह आलम सेकंड। अंग्रेजों ने इसको दिल्ली से उठाकर के इलाहाबाद ट्रांसफर किया था। अंग्रेजों ने इसको दिल्ली से उठाकर इलाहाबाद की गद्दी प्रोवाइड कराई थी, और इसी माधवराव ने क्या किया था? इसी माधवराव ने शाह आलम प्रथम, शाह आलम सेकंड को इलाहाबाद से उठाकर कहां लाया था? दिल्ली लाया था। ये सब जानने के लिए आगे हम पढ़ेंगे सारी। नारायण राव है, नारायण राव 72 से 73, और कहते हैं माधवराव नारायण राव फर्स्ट, माधवराव नारायण राव फर्स्ट, जिनके समय पे क्या होगा? अंग्रेज मराठा युद्ध होंगे। इनके टाइम पीरियड पे क्या होंगे दोस्तों? अंग्रेज मराठा युद्ध होंगे। कितने अंग्रेज मराठा युद्ध होंगे ये आपको कमेंट बॉक्स पे जाना है। ये सारी चीजें हम बताएंगे आपको आगे, लेकिन अभी भी आपको हम क्वेश्चन दे रहे हैं कितने अंग्रेज मराठा होंगे और कौन कौन से होंगे, कब कब होंगे। वो अंग्रेज मराठा युद्ध अगर क्वेश्चन आपसे पूछ ले, फर्स्ट अंग्रेज मराठा युद्ध के समय
मराठा पेशवा कौन था? तो दोस्तों कौन था? माधवराव नारायण राव फर्स्ट। सेकंड के समय कौन था? थर्ड के समय कौन था? तो ये टाइम पीरियड अगर आपको पता है तो आप सभी एग्जाम को क्या करो, क्रैक कर सकते हो। क्लियर है ना? ये उसके बाद बाजीराव सेकंड आए, जिनको कानपुर भेजा गया था, जिनको कानपुर में बिठूर भेजा गया था अंग्रेजों ने क्या पेंशनर बना करके, अंग्रेजों ने क्या किया था? पेंशनर बना रख करके। तो दोस्तों सभी चीजों को अगर आपको अच्छे से जान देके पढ़ना है तो दोस्तों वीडियो को जरूर से जरूर सब्सक्राइब करिएगा, ठीक है ना? जरूर से जरूर सब्सक्राइब करिएगा। तो अब चलते हैं हम अगली, अच्छा अब थोड़ी सी एक अगली न्यूज है वो हम आपको बता दें वीडियो से संबंधित। तो दोस्तों आपको वीडियो के रिगार्डिंग आपके पास कुछ हमारे पास संबंधित कुछ जानकारी है जो हम आपको मुश्किल से 20 सेकंड या आधा मिनट का टाइम लेंगे, ज्यादा नहीं लेंगे। तो वो आप लोगों को बेहद जरूरी है कि हमारे वीडियोस कब आप लोगों तक चैनल पे कब तक मिल जाएंगे, तो जरा समझ लेते हैं। जो यूट्यूब वीडियो बाय फिनिक्स एकेडमी जो आप लोगों को प्रोवाइड कराए जाते हैं डेली, आप लोगों को क्या किया जाता है, जो सभी वीडियोस हैं, तो अब आप लोगों को क्या होंगे, अभी तक आप लोग देख रहे हो कि किसी भी टाइम पे आपको वीडियो मिल जाता था, तो उन वीडियो को अब एक टाइम से आपके डाले जाएंगे। जो आपके पास वीडियो होंगे वो आपको एक टाइम से मिलेंगे, जो कि क्या होगा जरा समझ लेते हैं। रीजनिंग के जैसे हमारे पास सबसे पहले जो मॉर्निंग का उठ करके सबसे पहले हमारे पास वीडियो होगा वो दोस्तों होगा हमारे पास करंट अफेयर का। तो दोस्तों जो करंट अफेयर्स का हमारा वीडियो होगा वो प्रतिदिन आपके पास सुबह 6 बजे आपके चैनल पे क्या हो जाएगा, आपके 6 बजे चैनल पे आ जाएगा। जो आपके पास करंट अफेयर्स का जो भी वीडियो होता है आपके पास डेली, जो हमारी करंट अफेयर सीरीज चल रही है वो करंट अफेयर्स बाय आशुतोष सर, तो आपके पास 6 बजे आपके पास प्रतिदिन आपके पास वीडियो आपके मिल जाएगा। उसके बाद जो हमारे पास रीजनिंग जो आपके पास क्या है, रीजनिंग राघवेंद्र सर, हमारे रीजनिंग गुरु जो है, जो नोटिफिकेशन गुरु है आपके पास, वही हमारे रीजनिंग के गुरु भी हैं। तो वो रीजनिंग बाय राघवेंद्र सर जो है वो आपके सुबह 10 बजे उनका वीडियो आप लोगों को मिल जाएगा आपके चैनल पे सुबह 10 बजे। जो लोग आपको क्या है ये वीडियोस आपको वेट करते हैं कि किस टाइम पे हमारा रीजनिंग आएगा, कब जीएस आएगा, कब मैथ आएगा, तो वो आप लोगों के लिए सुबह 6 बजे, सॉरी माफ करना, सुबह 10 बजे आप लोगों के लिए मिल जाएगा। दूसरा हमारे पास मैथ गुरु अम्बुज सर, मैथ गुरु जो है अम्बुज सर, तो ये आपके पास शाम 3 से 4 बजे के बीच आप लोगों को इनका वीडियो मिल जाएगा। ये सर का वीडियो आप लोगों को कब मिल जाएगा, शाम 3 बजे से 4 बजे के बीच में मिल जाएगा। उसके बाद जीएस गुरु हमारे पास जानते हो आप लोग सबसे प्रकांड विद्वान जिसको हम बोल सकते हैं, तो जीएस गुरु हमारे राघव सर, जीएस गुरु कौन है, राघव सर का वीडियो जो पहले आएगा वो आएगा शाम 4 से 5 बजे के बीच में मिल जाएगा राघव सर का जीएस, जिन्होंने आप लोगों को ज्योग्राफी यानी कि पृथ्वी पूरी समझा दी होगी कि पृथ्वी कैसे क्या है, पूरी ज्योग्राफी अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो वीडियो उनके जाकर के जरूर देखेगा, उनके वीडियो जरूर देखें। मैथ अगर आपने नहीं पढ़ी तो आर.एस. अग्रवाल जहां पे कंप्लीट कराई जा रही पूरी आर.एस. अग्रवाल यहाँ पे कंप्लीट कर जाएगी शाम, मतलब कि 3 से 4 बजे मैथ का वीडियो आ जाएगा। दूसरा आपके पास जीएस का एक और वीडियो आएगा जो शाम के 7 बजे आएगा। वो जीएस का वीडियो जो आएगा वो हमारे द्वारा जो सीरीज चलाई जा रही है आधुनिक भारत और बायोलॉजी की, हमारे द्वारा जो आधुनिक भारत और बायोलॉजी की सीरीज चलाई जा रही है वो शाम 7 बजे चलाई जा रही है, ठीक है, वो शाम 7 बजे आपको मिल जाएगा। उसके बाद उपरांत नोटिफिकेशन गुरु है राघवेंद्र सर, उनका जो नोटिफिकेशन मिलता है एसएससी, बैंक, रेलवे या ऑल कॉम्पिटिटिव एग्जाम से संबंधित जो भी आपके पास दी जाती है वो आप लोगों को प्रोवाइड कराई जाएगी। ये आपको किसी भी टाइम, दिन के किसी भी समय पे आप लोगों को ये मिल सकता है, इसका कोई टाइम नहीं है। दूसरी बात जो और हमारे पास जो एग्जाम्स के से संबंधित हमारे रिगार्डिंग आप लोगों के लिए इंग्लिश के लिए है, जैसे आपके पास और सब्जेक्ट है, तो उनके जब हमारे पास आप लोगों को जब जैसे ही हमारे टीचर्स आप लोगों के सपोर्ट में आ जाएंगे, टीम जब हमारे पास मतलब कि आप लोगों के लिए मेहनत जारी है, आप लोगों के लिए हमारे जो टीम मतलब कि वर्क हो रहा है, आप लोगों के लिए वीडियो बन रहे हैं, तो जैसे उनके हमारे पास कलेक्शन आपके पास हो जाएगा तो हम आप लोगों को डेली आप लोगों के टाइम पे ही डेली, क्योंकि अब हम रेगुलर होके आप लोगों के लिए हम एफर्ट डाल रहे हैं। लेकिन बस आपसे एक रिक्वेस्ट है, प्लीज हम्बल रिक्वेस्ट है कि आप लोग चैनल को क्या करिए, सब्सक्राइब करिए और ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए। जैसे जिससे बेहतर ये कंटेंट आप लोगों के लिए जो प्रोवाइड कराया जा रहा है, तो इसका कुछ तो हम लोगों के लिए एक मतलब कि एक मोटिवेशन दे दीजिए कि हम लोग भी क्या करें, उससे थोड़ा सा एनर्जेटिक होकर के आप लोगों के लिए हम थोड़ा सा इफर्ट तैयार कर सके। क्लियर है ना? तो दोस्तों क्या करना, आपको वीडियो को ज्यादा से ज्यादा क्या करना है, शेयर करना है, इतना आपसे रिक्वेस्ट है, ठीक है ना। चलते हैं, देखो इतनी सब टाइम पे हो गया है ना, अब चलते हैं हम अपने टॉपिक पे, जो हमारे पास टॉपिक है। तो दोस्तों जो हमारे पास अगले जो छत्रपति आए थे वो आए थे आपके शिवाजी के बड़े बेटे संभाजी, इनके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। क्या क्या रिलेटेड फैक्ट है इनसे देखते हैं।
हमने आपको थोड़ा सा शॉर्ट में देख लेते हैं। शिवाजी हमने बताए थे, शिवाजी से जब इनके शिवाजी की मृत्यु हो गई थी 1680 में, तो इनकी दो पत्नियां हमने बताई थी। एक का नाम था सोयराबाई, एक का नाम था सोयराबाई और एक का नाम था साईबाई। एक पत्नी का नाम क्या था? साईबाई। सोयराबाई से उत्पन्न पुत्र का नाम था राजाराम। सोयराबाई से उत्पन्न पुत्र का क्या नाम था? राजाराम। और साईबाई से उत्पन्न पुत्र का नाम था संभाजी। तो संभाजी शिवाजी के सबसे बड़े पुत्र थे, संभाजी सबसे बड़े पुत्र थे। तो ये सबसे बड़े पुत्र होने के उपरांत उत्तराधिकारी इन्हीं का बनाना निश्चित था। लेकिन ये थोड़ा सा भोग विलासी प्रवृत्ति के इंसान थे। ये थोड़ा सा कैसे थे? भोग विलासी प्रवृत्ति। इनका कैरेक्टर जो था भोग विलासिता के जीवन में इनका ज्यादा लिप्त रहता था। लेकिन शिवाजी के बाद, जब शिवाजी के न रहने के उपरांत क्या हुआ, इन दोनों के बीच में राजाराम और शिवाजी में क्या हो गया? एक संघर्ष, यानी उत्तराधिकार युद्ध को, उत्तराधिकार को लेकर के एक संघर्ष स्टार्ट हो गया, शुरुआत हो गई, संघर्ष की शुरुआत हो गई। लेकिन उसमें क्या हुआ, जैसे शिवाजी की मृत्यु हुई 1680 में, तो राजा राम को क्या किया गया? राजा राम को, क्योंकि ये भोगविलासी प्रवृत्ति के इंसान थे, तो राजा राम को वहां के जो मतलब उनके राष्ट्रप्रधान के लोग थे, नेता लोग थे, तो राजा राम को क्या बना दिया? छत्रपति बना दिया गया, घोषित कर दिया गया। लेकिन फिर एक युद्ध हो गया। युद्ध में क्या हुआ कि संभाजी विजित रहे और बाद में संभाजी को क्या किया गया? छत्रपति चुना गया। अगला छत्रपति जो बना था वो कौन बना था? संभाजी बने थे, जिनका टाइम पीरियड क्या रहा? 1680 से 1689। अब इनके संबंध में, इनके रिगार्डिंग क्या क्या बातें थी, वो सारी चीजें हमको समझना है वीडियो में। देखो, ये सबसे पहले बात तो ये एक भोग विलासिता जीवन थे, जी रहे थे। जब तक शिवाजी थे तब तक इनको क्या, भोग विलासिता जीवन जी रहे थे। और इसीलिए शिवाजी ने इनको क्या किया था? शिवाजी ने इनको पन्हाला के दुर्ग में क्या किया था? बंद करके रख दिया था। तो दोस्तों क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनता है, शिवाजी ने संभाजी को किस दुर्ग में कैद करके रखा था? पन्हाला के दुर्ग में। लेकिन फिर थोड़ा सा ये अपने आप को सुधार लाए, ऐसा नहीं। परिवर्तन प्रकृति का नियम है, परिवर्तन होता है हर इंसान में, हमारे में भी, आप में भी, ठीक है ना। तो ये क्या हुआ कि अब शिवाजी के बाद न जाने रहने के बाद जो संभाजी थे, इन्होंने गद्दी को अच्छे से संभाला, अच्छे से संभाला। और मराठा का ध्वज, जो पताका था, वो ऊपर लेके गए, यानी कि मराठा पताका को, परचम जो था, बहुत ऊपर तक फहराया। तो देखते हो कैसे क्या समझते हैं। इनके जो शादी हुई थी पत्नी, ये भी एग्जाम में याद रहना, इनकी पत्नी का नाम था येसुबाई। पत्नी का नाम क्या था? येसुबाई। और इनके जो पुत्र थे, इनके पुत्र का क्या नाम था? पुत्र का नाम था साहू। पुत्र का क्या नाम था? साहू। दोस्तों शिवाजी ने संभाजी को, संभाजी को पन्हाला के दुर्ग में, पन्हाला दुर्ग में कैद कर रखा था। क्या कर रखा था? कैद कर रखा था। पन्हाला दुर्ग में, किस दुर्ग में? अगर क्वेश्चन आपसे, शिवाजी ने संभाजी को किस दुर्ग में कैद करके रखा था? पन्हाला के। अगर दोस्तों दूसरा क्वेश्चन आए कि शिवाजी के, मतलब कि औरंगजेब ने शिवाजी के साथ शिवाजी के किस बेटे को कैद करके रखा था? तो दोस्तों औरंगजेब द्वारा, इसी से संबंधित है, औरंगजेब द्वारा संभाजी को क्या किया गया था? जयपुर भवन। कहां पे? जयपुर भवन। अपने पिता के साथ में जयपुर भवन में क्या किया गया था? औरंगजेब ने क्या किया था? कैद करके रखा था। किसको? संभाजी को। संभाजी को क्या किया था? जयपुर भवन में। आगरा, जयपुर भवन कहां पड़ता है? आगरा में पड़ता है। दोस्तों जयपुर भवन आगरा में, हमने आपको लास्ट वीडियो में सारी चीजें बता दी थी। इतनी बात समझ में आई? हुआ क्या? हुआ ये कि ये चलता रहा इनका विवाद। ये विवाद इनका छिड़ गया किससे? मुगलों से। उस टाइम पे जब औरंगजेब का टाइम था, वर्चस्व था, शिवाजी तो छत्रपति थे, बहुत अच्छी इनकी, मतलब कि इतनी पावर इन्होंने तैयार कर रखी थी, मतलब कि लगभग ऑलमोस्ट 100 से भी ज्यादा किले इन्होंने जीत रखे थे। मतलब कि ध्वजा जो फहर रहा था वो बहुत ऊपर तक फहर रहा था। तो बात हुआ कि संभाजी गद्दी पर बैठे तो औरंगजेब का विवाद, दक्षिण भारत, दक्कन क्षेत्र में औरंगजेब का विवाद चल रहा था। अब क्या हुआ कि चलता जा रहा, तो इन्होंने अपना राज्याभिषेक जो कराया, इन्होंने जो राज्याभिषेक कराया था, इन्होंने अपना राज्याभिषेक कराया किसके द्वारा? कवि कलश के द्वारा। किसके द्वारा? ये क्वेश्चन आता है कि संभाजी ने अपना राज्याभिषेक किसके द्वारा कराया? कवि कलश के द्वारा। कवि कलश के द्वारा इन्होंने अपना रायगढ़ में ही राज्याभिषेक कराया। लेकिन दोस्तों क्या हुआ? दक्कन में औरंगजेब का, जो मुगल सम्राट था, औरंगजेब का विवाद बहुत ही ज्यादा, इनके पर आक्रमण बहुत ही ज्यादा चल रहे थे। तो इनसे पीड़ित होकर के क्या हुआ था? अच्छा, औरंगजेब
क्यों चल रहा था? क्योंकि सबसे ज्यादा पावरफुल साबित ही होना, और औरंगजेब ये उत्तर भारत में चल रहा है। ये आपके पास क्षेत्र था कहां का? ये आपका दिल्ली उत्तर भारत का क्षेत्र था, और इधर आपका क्षेत्र दक्कन में था। दक्कन में ये पूना के ये आपके मतलब कि रायगढ़ किसके क्षेत्र में था? और यहां पे भी औरंगजेब क्या करना चाहता था? राज करना। ये दिल्ली क्षेत्र था। ये कौन सा क्षेत्र था? औरंगजेब का दिल्ली क्षेत्र। ये था आपका रायगढ़, यानी कि यहां पे कौन था? संभाजी। तो यहां पर राज करने के लिए इन्होंने आक्रमण पे आक्रमण करवाते रहे औरंगजेब। लेकिन हुआ क्या? हुआ ये कि आक्रमण करें लेकिन विफलता मिलती जा रही है। औरंगजेब सक्सेस नहीं हो पा रहा है। औरंगजेब सक्सेस नहीं हो पा रहा, तो इसी से क्षुब्ध होकर के क्या किया था? संभाजी ने एक कदम उठा लिया औरंगजेब से। औरंगजेब के बेटे का क्या नाम था? औरंगजेब के बेटे का एक नाम सुना होगा इतिहास में, अकबर सेकंड। क्या नाम था? अकबर द्वितीय। औरंगजेब के बेटे अकबर सेकंड को इन्होंने क्या दे दिया? संरक्षण। और क्योंकि अकबर क्वेश्चन आता औरंगजेब के खिलाफ, किस बेटे ने औरंगजेब के खिलाफ, औरंगजेब के किस बेटे ने औरंगजेब के खिलाफ क्या किया था? विद्रोह शुरू किया था। तो अकबर सेकंड ने अपने पिता औरंगजेब के खिलाफ क्या किया था? विद्रोह जारी कर दिया था। तो उस विद्रोह में क्या किया था? औरंगजेब के बेटे को संभाजी ने क्या किया था? संरक्षण दे दिया। औरंगजेब और गुस्से में तो इसने क्या किया? औरंगजेब ने कैद करवाया किसको? संभाजी को। फिर से संभाजी को क्या किया? कैद करवा लिया। संभाजी एवं कवि कलश को, संभाजी एवं कवि कलश के साथ में कवि कलश को क्या किया? फिर से दिल्ली पे बुलाया। कैद करवा के कहां बुला लिया? दिल्ली में बुलवा लिया। और जब दिल्ली में बुलवा लिया तो संभाजी को अब क्या किया इसने? प्रताड़ना, मतलब कि क्या क्या? प्रताड़ना से मतलब कि बोलने कि तुम इस्लाम कबूल करो। और कहा कि जितना तुम्हारे पिताजी ने, जितने आपके पिताजी यानी शिवाजी ने जितना भी धन कमाया है, जितने भी आपके किले लूटे हैं, जितना भी धन कमाया है, वो सारा धन क्या करो? हमको वापस दो। वो सारा धन। तो इन्होंने कहा नहीं देंगे। तो कहा कि दूसरा काम इस्लाम कबूल करो। बोले कि नहीं करेंगे। इस्लाम भी बोले कि नहीं कबूल करेंगे। क्यों कबूल करें इस्लाम को? तो जब इस्लाम ये कबूल नहीं करे थे, कवि कलश भी नहीं कबूल, हंसते हंसते अपने जवाब देते जा रहे थे। तो औरंगजेब रोज जाकर के इनको प्रताड़ना देता था। किसी दिन जाता था तो नाखून, मतलब इन लोगों के नाखून निकाल लेता था। किसी दिन दूसरे दिन बोले कि कबूल करोगे नहीं, तो इनका मतलब था, इनका हमेशा एक ही तर्क, नहीं करेंगे इस्लाम, हमारा हिंदुस्तान है। तुम लोग बाहर से हो, अरबवासी, सारा हिंदुस्तान है। आप लोग अरबवासी, आप लोग जाओ, हमारा देश हमारे देश का, हमारे देश को छोड़ के जाओ। तो ये बात नहीं बार बार रोज इसी तरह इतिहास में संभाजी की हत्या को कहा जाता है बर्बर हत्याकांड के नाम से जानते हैं। तो किस छत्रपति की हत्या को हम इतिहास में बर्बर हत्याकांड के नाम से जानते हैं? तो दोस्तों संभाजी की हत्या जो हुई थी औरंगजेब के द्वारा, इसको इतिहास में बर्बर हत्या, क्योंकि इनको इतना मतलब कि प्रताड़ित करके मृत्यु की गई थी। इनकी मृत्यु जो औरंगजेब ने दी थी, आंख, नाक, दोस्तों इनके नाक, कान, आंख, आंखों में जानते वो जो होती ना सड़िया को मतलब क्या गर्म लाल करके आंखों में डालते थे। इनकी जो चमड़ी होती थी, खाल, जिसको स्किन क्या को उचार लेते थे, इनकी उचार ली गई थी। इतनी दुर्दशा की गई थी, इनकी मृत्यु हुई। इतनी दुर्दशा, मतलब बाद में इनको क्या किया था? कटवा के फेंक दिया गया था। फिर मराठाओं ने, कुछ ऐसे मराठा जो सूबे थे, तो मराठाओं ने इनको जब फिकवाया था, तो फिकवा करके मराठाओं ने इनको क्या किया? बाद में समाधि। और उसी मृत्यु से, इसी संभाजी की मृत्यु के बाद मराठा की शक्ति और भड़क गई। मराठा हिंदुत्व क्या हुआ? हिंदुत्व और भड़क गया। तो ये औरंगजेब के खिलाफ और शक्तिशाली, ये संभाजी की जो मृत्यु हुई थी, उसके बाद मराठा शक्ति छीड़ नहीं हुई, मराठा शक्ति और भी क्या हो गई? भड़काऊ स्थिति आ गई। तो पताका और बढ़ने लगी और लहराने लगी। तो इनकी जो हत्या हुई थी संभाजी की, तो संभाजी की हत्या हुई थी 1689 में। 1689 में इनकी क्या हो गई? हत्या हो गई। अब किसके द्वारा? औरंगजेब द्वारा। औरंगजेब द्वारा। क्लियर है ना दोस्तों? इतनी बात इनसे संबंधित है ना। तो इनसे संबंधित जो क्वेश्चंस आने वाले हैं, शिवाजी ने संभाजी को किस दुर्ग में कैद कर रखा था? पनाला। औरंगजेब द्वारा इनको कहां कैद किया गया था? पहले जयपुर, बाद में भागने में सफल रहे। राज्याभिषेक कराया था किसके द्वारा? कवि कलश के द्वारा। औरंगजेब के बेटे को किसने संरक्षण प्रदान किया था? अकबर सेकंड को किसने संरक्षण प्रदान किया था? संभाजी ने। संभाजी एवं कवि कलश को किसके द्वारा कैद किया के रखा गया? औरंगजेब के द्वारा। औरंगजेब के द्वारा इनको कैद करके, और इनकी मृत्यु कब की गई? तो दोस्तों
1689 में की गई। दोस्तों इतने क्वेश्चंस आपके रिलेटेड एग्जाम से आते हैं, तो इतना हमने आपको सारी चीजें बता दिया और कहानी के टाइप पे सारी चीजें समझा दिया। अब जो दूसरे आएंगे, इनके भाई आएंगे, कौन? उनके भाई आएंगे राजा राम। राजा राम आएंगे तो राजा राम से संबंधित कुछ नहीं है, इनसे हम कुछ आपके फैक्ट हैं, जरा समझ लेते हैं क्या है राजा राम के बारे में। राजा राम देखो क्या है, इनकी पत्नी, जो संभाजी की पत्नी का नाम था येसुबाई और पुत्र का नाम था साहू। देखो राजा राम, राजा राम जो गद्दी पर बैठे वो 1689 से लेकर के 1700 बैठे। सबसे पहली बात इन्होंने क्या किया था, सबसे पहले देखो क्या हुआ, इनकी पत्नी जो थी, पत्नी का नाम था ताराबाई। पत्नी का क्या नाम था? ताराबाई। और इनके पुत्र का नाम था क्या? पुत्र का नाम था शिवाजी सेकंड। क्या नाम था? शिवाजी द्वितीय। जो अगला छत्रपति तीसरे नंबर का बना था वो बना था राजा राम। देखो जरा, इनके समय पे दक्षिण भारत में क्या, इसने क्या किया, दक्कन में मराठा सत्ता विकेंद्रीकरण किया। मराठा सत्ता विकेंद्रीकरण किया। तो दोस्तों अब ये सत्ता विकेंद्रीकरण क्या है, तो क्वेश्चन आएगा कि सत्ता विकेंद्रीकरण किस मराठा छत्रपति ने किया था, तो दोस्तों किसने किया था? राजा राम। तो सत्ता विकेंद्रीकरण का मतलब ये होता है कि दक्कन में ये क्या करते थे, अभी इनके पास एक सेंटर होता था। अभी इनके पास क्या, सभी गतिविधियों का सेंटर एक होता था, जहां से सभी सेना का जो कमांड होती थी, जो हाईकोर्ट था वो एक था। लेकिन इन्होंने क्या किया, अब जगह जगह पे क्या कर दिया, इन्होंने मराठा शक्तियां बिछेड़ दी। हर जगह पे सेंटर पे क्या कर रखा, मतलब शक्तियां रख दी कि अगर वहां पे अटैक हो तो वहां तुम लोग संभाल लो, वहां पे अटैक हो तो दूसरे को दे दिया कि तुम संभालो, और कहीं पे हर जगह पे क्या कर रखा, अपने अपने सेंटर्स बना रखे। अब इनको क्या हुआ, इससे औरंगजेब की और भी दिक्कतें बढ़ गई। औरंगजेब को और असफलता का सामना करना पड़ने लगा, क्योंकि औरंगजेब परेशान था दक्कन को क्षेत्र को लेकर। दक्कन क्षेत्र को लेकर के औरंगजेब बहुत ज्यादा परेशान था। तो जैसे औरंगजेब परेशान था तो इसने क्या किया, औरंगजेब ने क्या किया, राजा राम के ऊपर क्या किया, खिलाफ मतलब कि एक सेना चढ़वा दी। सेना की क्या कर दी, चढ़ाई करवा दी। उस सेना का अच्छा जो आई थी उसका नाम था कौन, जुल्फिकार खां। जुल्फिकार खां के नेतृत्व में, जुल्फिकार खां के नेतृत्व में एक सेना आई। कहां पे, दक्षिण भारत में। किसके विरुद्ध, राजा राम के खिलाफ। राजा राम के खिलाफ कड़ी टक्कर हुई, जुल्फिकार खां के साथ कड़ी टक्कर हुई। लेकिन इसमें क्या हुआ, राजा राम की पराजय होती जा रही थी। राजा राम की क्या होती जा रही थी, पराजय होती जा रही थी। तो राजा राम की पराजय होती जा रही थी। राजा राम का जो साथ दिया किसने, राजा राम का साथ दिया था येसुबाई। कौन, येसुबाई ने। येसुबाई ने यहां पे एक वीरांगना थी, ये एक क्या थी, वीरांगना। और भी हमने येसुबाई के बारे में बताया। येसुबाई कौन थी, येसुबाई कौन थी, येसुबाई थी संभाजी की पत्नी। तो संभाजी की पत्नी यानी कि राजा राम की भाभी, राजा राम की भाभी ने इस राजा राम का क्या दिया, साथ दिया। और राजा राम को विशालगढ़ के किले में, कहां पे, विशालगढ़ के किले में, विशालगढ़ के किले में क्या दिया, छुपा दिया। विशालगढ़ के किले में राजा राम को क्या दिया, इन्होंने छुपा दिया। और मराठा की कमान किसने संभाल ली, मराठा की कमान येसुबाई ने संभाल ली। अब जो मराठा जो चल रही थी, शक्ति जो आ गई थी, वो येसुबाई के हाथ में आ गई थी। और येसुबाई ने इस जुल्फिकार खां को कड़ी टक्कर दिया। येसुबाई ने इस जुल्फिकार खां को क्या दिया, कड़ी टक्कर दिया। और ये अपने बेटे को लेकर के युद्ध में रानी लक्ष्मीबाई की तरह क्या हुई थी, युद्ध में शामिल हुई। लेकिन हुआ क्या था, जुल्फिकार खां ने एक तुरुप का इक्का फेंका। उस इक्के में क्या था, एक येसुबाई का सेनापति था। येसुबाई का सेनापति का नाम था सूर्यजी पिसाली। तो दोस्तों सूर्यजी पिसाली के धोखा देने से येसुबाई क्या की गई, मुगलों के द्वारा पकड़ी गई। सूर्यजी पिसाली के द्वारा येसुबाई क्या हुई, मुगलों के द्वारा पकड़ी गई। क्योंकि इस जुल्फिकार खां ने येसुबाई के सेनापति सूर्यजी पिसाली को क्या किया था, अपनी तरफ खींच लिया था, अपनी तरफ खरीद लिया। और सूर्यजी पिसाली ने येसुबाई को दे दिया धोखा, जिसके द्वारा साहू और येसुबाई को क्या किया, मुगलों ने कैद कर लिया।
किसने? साहू और येसुबाई को मुगलों ने लिया कैद कर। जब कैद कर लिया तो ये आपका युद्ध क्या हुआ, मतलब कि युद्ध ये पराजय हो गई, और पराजय में ये राजा राम जो था, राजा राम भागकर चला गया कहां पे? सतारा। राजा राम भागकर कहां चला गया? सतारा चला गया, और इसने सतारा को क्या बना ली, यानी कि सतारा को क्या बना ली? राजधानी बना ली। सतारा को क्या बना ली? राजधानी। तो दोस्तों क्वेश्चन आता है कि रायगढ़ से राजधानी सतारा किसने बनाई, किस छत्रपति ने बनाई? तो दोस्तों रायगढ़ से जो राजधानी जो सतारा बनाई थी, वो बनाई थी किसने? राजा राम ने। किसने बनाई थी? राजा राम ने। राजा राम ने सतारा की राजधानी। तो दोस्तों इतना समझ में आया ना कैसे क्या थी कहानी? कहानी बस सिंपल है, कुछ नहीं, आराम से आपको पढ़ना है कि जब राजा राम आया तो इसने दक्कन में सत्ता विकेंद्रीकरण किया, जिससे औरंगजेब को क्या हुई? बहुत तकलीफ हो रही थी। जब तकलीफ हो रही थी यानी कि उसके साम्राज्य का विस्तार नहीं हो पा रहा था दक्कन में, तो इसने क्या किया? जुल्फिकार खान के नेतृत्व में एक सेना टुकड़ी भेजी, जिसने राजा राम के ऊपर क्या किया? आक्रमण कर दिया। राजा राम इसमें क्या हो रहा था? असफल हो रहा था। तो यहां की कमान किसने संभाली थी? येसुबाई ने, यानी संभाजी की पत्नी येसुबाई ने इसकी क्या कर ली? कमान संभाली। जब कमान संभाली तो येसुबाई ने क्या किया? विशाल करके किले में राजा राम को क्या किया? छुपा दिया। लेकिन जब राजा राम को छुपा दिया तो येसुबाई के साथ में एक था, इनका एक सेनापति था, जिसका नाम था सूर्यजी पिसाली। जिसका नाम क्या था? सूर्यजी पिसाली। और सूर्यजी पिसाली के द्वारा, सूर्यजी की पिसाली के धोखा के कारण येसुबाई को क्या किया? मुगल, यानी कि कौन? जुल्फिकार खान। मुगल फौजदार का नाम क्या था? जुल्फिकार खान। जुल्फिकार खान ने सूर्यजी पिसाली के सहयोग से येसुबाई को बंदी बना लिया। अब साहू जी और येसुबाई हो गए मुगलों के अधीन, यानी बंदी बन गए। और इधर ये जो राजा राम था ये भागकर चला गया कहां? सतारा। जब ये भागकर सतारा चला गया तो इसने अपनी राजधानी क्या स्थानांतरित कर ली? रायगढ़ से क्या बना दी? सतारा। वो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके पास, रायगढ़ से सतारा राजधानी किसने बनाई, किस छत्रपति ने बनाई? तो यही राजा राम ने बनाया। दोस्तों समझ में आया कि नहीं आया? आगे ना, चलो अब आगे देखते हैं। आगे जो नेक्स्ट छत्रपति आएगा, नेक्स्ट छत्रपति कौन है? राजा राम का बेटा शिवाजी। राजा राम का बेटा शिवाजी, शिवाजी सेकंड। इसके बारे में देखते क्या कहानी है। यहां भी राजनीति थोड़ी सी बढ़ेगी। राजा राम का बेटा या शिवाजी सेकंड, शिवाजी द्वितीय, ये बैठेगा 16 यानी 1700 से लेकर के 1707 में, 1700 से लेकर के 1707 में। इसकी माता का नाम क्या था? इसकी माता का नाम हमने अभी बताया क्या था? ताराबाई। इसकी माता का नाम क्या था? ताराबाई। और इसके पिता का नाम अभी हमने बताया, पिता का नाम क्या था? राजा राम। अच्छा, इसका पुत्र का नाम क्या था? इसके पुत्र का नाम था राजा राम द्वितीय। क्या नाम था? राजा राम सेकंड। इससे संबंधित एक क्वेश्चन है, अभी आगे बताएंगे सारी चीजें। बंदा जब ये गद्दी पर बैठा तो ये छोटा, बहुत ही अल्प वयस्क बेटा था। ये क्या था? बहुत ही अल्प। उधर राजा राम की हो गई 1700 में मृत्यु, और ये छोटा बंदा ताराबाई के संरक्षक में, ताराबाई की संरक्षकता में ये क्या हुआ? गद्दी पर इसको छत्रपति बनाया गया। क्योंकि उधर साहू जो बड़ा था, साहू तो कैद था मुगलों में येसुबाई के साथ में, लेकिन अब यहां पे कोई छत्रपति आने वाला नहीं। जो छत्रपति किसको बना दिया गया? इसी शिवाजी सेकंड को। हुआ क्या? अब जब ये समय आया तो ये भी एक वीरांगना थी। ये भी कौन थी? ताराबाई भी एक वीरांगना थी। ये दोस्तों ये भी एक वीरांगना थी, और तगड़ी वीरांगना थी। ये छोटी मोटी बहुत ही तगड़ी वीरांगना थी ये ताराबाई। तो दोस्तों जब ये गद्दी पर बैठा कौन? शिवाजी सेकंड, तो वहां पे पताका तो परचम लहरा चुका था ना, लेकिन याद होगा ये 1707 में एक घटना हुई थी, औरंगजेब की मृत्यु। औरंगजेब की मृत्यु हो गई थी, औरंगजेब की मृत्यु। तो दोस्तों जब औरंगजेब की मृत्यु हो गई थी, उधर मराठा के परचम लहरा रहा था, और इधर औरंगजेब यानी मुगलों का परचम क्या हो रहा था? डाउन होता चला जा रहा था। क्यों? क्योंकि मृत्यु के बाद औरंगजेब के बेटों में हो गया था उत्तराधिकार का युद्ध। उत्तराधिकार का युद्ध शुरू हो गया था, जो बहादुर शाह प्रथम, जिसको मुअज्जम के नाम से जानते हैं, और बहादुर शाह प्रथम, आजम भाई, मुअज्जम का भाई आजम, और आजम का भाई कामबख्श, यानी तीन लोगों में, औरंगजेब के तीन बेटों में उत्तराधिकार का युद्ध शुरू हो गया। जब युद्ध शुरू हो गया तो अब ये दिल्ली क्या होने लड़खड़ाने लगी, तो बहादुर शाह प्रथम यानी मुअज्जम ने एक इक्का, अब इन सबको हरा करके मुअज्जम क्या हुआ? गद्दी पर बैठा। इन सबको हरा करके मुअज्जम गद्दी पर बैठा। मुअज्जम 1707 की गद्दी पर बैठा तो मुअज्जम ने क्या किया? एक इक्का फेंका। फिर इक्का क्या फेंका? जानते हो जब कोई साम्राज्य का विस्तार हुआ, बड़ा हो रहा, तो उसमें क्या करो? घर का बेदी ही क्या करता है? लंका ढाता है। घर का बेदी ही लंका। लंका ढाने के लिए इसने क्या किया? इक्का फेंका। क्या? साहू जी को, जो कायद संरक्षक में साहू जी को क्या किया?
छोड़ दिया। साहू जी को क्या कहते हैं, साहू जी को रिफर कर दिया कि जाओ अब तुमको मैं आजाद कर रहा हूं। आजाद करने के बाद साहू जी ने कहा, और साहू जी को भर दिया, बोला कि तुमको देखने तक नहीं है, यहाँ पे तुमको कैद किया गया, हमारे पिता ने आपको कैद किया, लेकिन तुम्हारे जो छत्रपति थे, तुम सम्राट थे, छत्रपति के यानी कि बेटे हो, और तुमको यहाँ पे देखे, जिसके लिए तुम लड़े वो तुमको देखने नहीं आ रहा। ताराबाई के पति यानी राजा राम के लिए तुम लड़े, लेकिन तुमको देखने के लिए। तो छत्रपति जब साहू निकला वहां से, तो सीधा इनसे क्या करेगा, युद्ध करेगा। कि वो सीधा कौन सा आएगा, 1707 में सीधा छोड़ेगा, और सीधा 1707 में आकर के इनसे क्या करेगा, युद्ध। किसके खिलाफ, ताराबाई के खिलाफ। तो 1707 का जो युद्ध होगा, खेड़ा का युद्ध होगा। कौन सा युद्ध होगा, खेड़ा का युद्ध। तो दोस्तों खेड़ा का जो युद्ध होगा वो खेड़ा का युद्ध किसके किसके मध्य होगा, तो खेड़ा का मध्य युद्ध होगा ताराबाई एवं और किसके मध्य, साहू, ताराबाई एवं साहू। अब फिर यहां पे देखो फिर कहानी एक बनेगी। कहानी क्या है, ताराबाई का एक सेनापति था, ताराबाई का एक सेनापति था, उसका नाम था धन्नाजी यादव, धन्नाजी यादव। साहू का एक दोस्त था, साहू का एक मित्र था, मित्र का नाम क्या था, जो गुजरात में ही मित्र था, इसका नाम था बालाजी विश्वनाथ, बालाजी विश्वनाथ। और इसका एक सेनापति यानी पिता का सेनापति था, इसका भी एक सेनापति था जिसका नाम था चंद्रसेन यादव, जिसका क्या नाम था, चंद्रसेन यादव। दोस्तों बहुत ध्यान से समझना, बहुत ही मजा आने वाला है। यहां पे राजनीति देखो क्या होगी। जैसे ही ताराबाई की जो आपकी युद्ध होगा, साहू कौन सा युद्ध, खेड़ा का युद्ध। जैसे ही मुगलों के छूट से आएगा साहू, तो ताराबाई से लड़ाई लड़ेगा, यानी शिवाजी द्वितीय से लड़ाई लड़ेगा। और इसमें क्या होगा, ताराबाई की तरफ से धन्नाजी यादव लड़ रहा था, और साहू की तरफ से मित्र बालाजी विश्वनाथ और कौन, सेनापति चंद्रसेन यादव। दोस्तों होगा क्या, ये तो नया मित्र बना था गुजरात में नया एक पंडित जाति का था। ये कैसा था, ये पंडित था। तो गुजरात में जब ये बना चंद्रसेन यादव, तो चंद्रसेन यादव पुराना था, तो साहू को जो विश्वास था वो सेनापति किसके, चंद्रसेन यादव के पे विश्वास था, इसके ऊपर विश्वास नहीं था। ताराजी को जो विश्वास था वो किसको विश्वास था, धन्नाजी यादव पास। दोनों में इसमें खेला किसने, मित्र यानी बालाजी विश्वनाथ ने क्या खेला, गेम खेला। गेम क्या खेला, बालाजी विश्वनाथ ने धन्नाजी यादव को दिग्भ्रमित किया। बालाजी विश्वनाथ ने धन्नाजी यादव को दिग्भ्रमित किया कि क्या इनके साथ लड़ रहे हो, यहां तो हम लोग 3 लोग हैं, तुम कहां जीत सकते हो, वो एक महिला है, हम 3 यहाँ पे पुरुष हैं, हमारे पास वर्चस्व है, हम यहाँ पे और मित्र बनाएंगे, हमारे पास सेना है, तुमको हम पराजित करेंगे, तुमको हम मार डालेंगे, तुम क्यों उसके साथ में लड़ रहे हो, तुम इधर आ जाओ, अभी तुम्हारे पास वक्त है। तो ये धन्नाजी यादव क्या हुए, धन्नाजी यादव उठ करके कहां चले गए, धन्नाजी यादव उठ करके कहां चले गए, साहू जी के पास। किसके पास चले गए, साहू जी के पास। और इनको क्या किया, इसने चंद्रसेन यादव को इसने क्या किया, भ्रमित कर दिया। इनको भ्रमित क्या किया कि अरे इनके साथ क्यों तुम रह रहे हो, हम भी इनको छेड़ देंगे, हम भी कुछ समय बाद यहाँ ताराजी के साथ है। और इनके साथ यानी कि इनको भ्रमित करके भेज दिया कहां पे, ये भागकर कहां चले गए, ताराजी के पास में। तो दोस्तों ये हो गए दोनों धोखेबाज, यहां पे ये इनके साथ में, ये इनके साथ में। अब साहू का विश्वास किस पे आ गया, बालाजी विश्वनाथ पे। अब साहू को विश्वास किस पे हो गया, बालाजी विश्वनाथ पे। जब दोस्तों बालाजी विश्वनाथ पे इनको विश्वास हो गया, तो अब ये बालाजी विश्वनाथ को क्या बना देगा, पेशवा, अपना क्या बनाएगा दोस्तों, ये अपना बना देगा, अष्टप्रधान में इनको बना देगा क्या, पेशवा बना देगा। अब यहां से बालाजी विश्वनाथ को क्या करेगा, ये क्योंकि योग्य था, ये क्या था, दिमाग से तेज था। बालाजी विश्वनाथ जो पेशवा बनेगा बहुत दिमाग का तेज था। इसने उत्तर भारत से लेकर के दक्षिण भारत में अच्छा खासा इसने क्या किया, मराठा के परचम लहराया। उत्तर भारत से लेकर के साहू के साथ मिलकर दक्षिण भारत तक अच्छा खासा मतलब कि मराठाओं के जो आपका पताका रही, वो ध्वजा रहा, वो ज्यादा से ज्यादा परचम लहराया। और उसके बाद ये बालाजी विश्वनाथ बनने वाला पेशवा, अगला पेशवा जो पहला पेशवा होगा, जो पेशवाओं के काल में पहला पेशवा था, कौन था, बालाजी विश्वनाथ था, जो 1713 में क्या करेगा, ये पेशवा की गद्दी पर बैठेगा। तो अब वहां से छत्रपति का काम खत्म होकर के कौन आ जाएगा, पेशवाओं का काल आ जाता है। तो नेक्स्ट जो आपका छत्रपति आया था, नेक्स्ट छत्रपति आए थे साहू, नेक्स्ट छत्रपति आए थे साहू। साहू आए थे कब से, 1707 से लेकर के 1748 तक। तो दोस्तों अब ये एपिसोड स्टार्ट होगा कब, नेक्स्ट वीडियो में। तो दोस्तों अगर ये इतना वीडियो आपको समझ में आया है तो वीडियो को क्या करिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और दोस्तों में फटाफट शेयर करिए, क्योंकि ये आपको हम प्रोवाइड करा रहे हैं, आपको बेहतर से बेहतर आपके पास कंटेंट
क्लियर है ना। जो आपके एग्जाम एनटीपीसी अभी ग्रुप डी के जो एग्जाम लगने वाले हैं वहां पे बेहतर से बेहतर, और अगर ऑफलाइन क्लास के लिए जिसको संबंधित ऑफलाइन क्लास के, तो उन्नाव में अपनी कोचिंग है जो आपको नीचे दिए हुए एड्रेस पे आपको कांटेक्ट पे और एड्रेस पे आप आकर के पता कर सकते हो, ठीक है ना। जो बैचेस हैं हमारे पास मॉर्निंग में ही सभी बैचेस स्टार्ट है 7:30 से लेकर के आपके पास 2 बजे तक के कंटिन्यू बैचेस स्टार्ट है। तो जिन लोगों को आपको बैच ज्वाइन करना है, तो अभी हमारे पास फ्रेश बैच भी स्टार्ट हुए हैं, जो एयरफोर्स वगैरह के बैच आपके स्टार्ट है, तो आप आकर के ऑफिस में इंफॉर्मेशन ले सकते हो। ओके ना, थैंक यू क्लास।